अस्सलामुअलैकुम। सुजुकी कल्टस ਇਹਦਾ खुलिया जनाब इंजन ਤੇ कुछ देर पहले ਗੱਡੀ हीट हुई है तो इन्होंने कहा भी हैड खलाया तो रिंग वगैरह इन्होंने लगवा ले, ठीक है। लेकिन ਗੱਡੀ ਦਾ साउंड का बेड़ा गर्क हो गया। इस तरह भी जिस तरह कोई ना मैं ना ट्रैक्टर का एक अपना साउंड है, असीं मिसालां ते दिंदे ना, ਗੱਡੀ नहीं ट्रैक्टर वाली आवाज़ है लेकिन ਉਹਦਾ साउंड है अपना साउंड है इंजन का। लेकिन ਇਹਦੇ ਚੋਂ इस किस्म ਦੀਆਂ आवाज़ां ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ ਵੀ ਸੋਚ ਹੈ। ਵੇਖਿਓ ਪਿਸਟਨ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਇੰਨੇ ਲੂਜ਼ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਪਿਸਟਨ। ਇਹਦੇ ਨਾਲੋਂ ਰਿੰਗ ਨਾ ਪਵਾਓ, ਠੀਕ ਹੈ। ਜੇ ਉਹ ਮਰਜ਼ੀ ਕੋਈ ਕਵੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਹੋ ਜਾਏਗੀ, ਫਲਾਂ ਹੋ ਜਾਏਗੀ, ਟਮਕਾਂ ਹੋ ਜਾਏਗੀ, ਇਹ ਪਿਸਟਨ ਦੇਖਿਓ ਕੀ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਇਹ ਸਾਈਡਾਂ ਨੂੰ ਹਿਲਾਣਾ, ਥੱਲਿਓਂ ਕਰੈਂਕ ਦੇ ਬਿਗਨ ਹਿਲਦੇ ਨੇ। ਇੰਨੀਆਂ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਨੇ ਗੱਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ बिल्कुल जुगाड़ वाला काम ना करवाओ। काम दोबारा अच्छा करवाना ही पैंदा, मुकम्मल करवाना पैंदा। नहीं तुसी ये करना तो असैम्बली चेंज कर दिओ। अपनी गुंजाइश के हिसाब नाल हर बंदे ने चलना। लेकिन यह रिंगा रुंगा वाला सीन जिहड़ा गड्डी दे नाल कर दिओ ना, ओहदी आवाज़ का बेड़ा गर्क हो जाएगा, एवरेज खराब हो जाएगी। पिस्टनां दे कलर भी देखो भी किस तरह के होए ने। इसलिए अगर गड्डी हीट हो जाती है, कोशिश करो भी गैसकिट का काम करवा लो। मजीद अगर ना वधो तुसी, ठीक है, भी रिंग पा दो तो फलान कर दो। ये नहीं सैट होंदियां इंज, ये मुकम्मल मुड़ के करना पै जांदा। गड्डी हीट हो जाती है, तुसी गैसकिट पवाओ, फेस वगैरह देखो, देख के ते अपना काम चलाओ। ओके, अल्लाह हाफिज़ ते दुआवां च याद रखियो।